क्या अभी दीदी लोगों को बैठा दिए और अभी लोग ट्रेन भी यहाँ से निकल पड़ी 9 बजे। अभी लोग एक बार शाम को 8-9 बजे रात को पहुँचेगा घर। आज पिंटू कुमार सिल्ली में आप लोग का स्वागत है। तो गाइस फाइनली आज धनतेरस का दिन है, तो आप लोग का भी धनतेरस का हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं हैं। और आज दीदी जा रही है अपना ससुराल, तो उसको स्टेशन पहुंचाने के लिए जा रहे हैं। अभी 9 बजे ट्रेन है। और इधर बड़ा बेटा रंजीत भी है, ये भी जाएगा, ये पहुंचा रखेगा। मतलब वहाँ जीजाजी अकेले हैं, मतलब उसका खाना वाना बनाने में बहुत दिक्कत हो रहा है। और दूसरी बात है कि घर भी लोग का अपना है वहाँ, तो वहाँ भी पोचड़ा वगैरह ये सब करना पड़ेगा। तो एक दिन में फटाफट आदमी उदमी लगा के करवा लेगी वहाँ जाके। और देखिए यहाँ पे बैग पूरा पैकिंग करके रेडी है। ट्रेन का नाम है चौपारण, ये रांची चौपारण एक्सप्रेस। तो उसी में अभी निकलेगी और 9 बजे मुरी स्टेशन पहुंचती है वो ट्रेन। पूरा मतलब अपना घर करीबन 8-9 बजे रात को पहुंचेगी। तो भगना भी है, साथ में पहुंचा रखेंगे। और अभी हम जा रहे हैं स्टेशन छोड़ने के लिए, तो आप लोग वीडियो में बने रहिएगा, दिखाएंगे। चलिए आप मुरी स्टेशन का नज़ारा। हम लोग का यहाँ से करीबन 10-11 किलोमीटर दूरी है मेरा घर से, तो वहाँ का नज़ारा दिखाएंगे। और आज धनतेरस है, तो आप लोग क्या क्या खरीद रहे हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। उधर दीदी भी तैयार होके है और उधर भैया भी बाहर में गाड़ी रखे हुए हैं। एक गाड़ी में दीदी जाएगी और एक गाड़ी में हम और रंजीत। और ये रहा बैग, देखिए मेरा गाड़ी अंदर में है, ढक के रख दिया है, इसलिए कि हम मुर्गी उर्गी रहता है ना इस घर में ना, तो गाड़ी के ऊपर में चढ़ जाता है। चढ़ने के बाद ये स्क्रैच करने का ज़्यादा ये रहता है। तो चलिए अभी फटाफट निकलेंगे, टाइम हो ही गया है। देखें बाइक भी लेके निकल गए, बाहर में भैया का बाइक है और 7:55 हो गया। चलो ये जल्दी चलो, तो उस दिन जैसा हो जाएगा। शुक्रवार का दिन था ना, नहीं बृहस्पतिवार का दिन ये लोग गया था, लेकिन उस दिन ना ट्रेन मिस हो गया। ये लोग घरे से 8:15 बजे निकला था, जबकि ट्रेन हम लोग का वहाँ मुरी स्टेशन 9 बजे पूरा अंदर कर जाती है, वहाँ इन हो जाती है स्टेशन। तो वहाँ ना ये लोग घर में बहुत ज़्यादा लेट किया था। और हम लोग का इधर जो रास्ता है ना बहुत ख़राब रास्ता है, अभी बन ही रहा है। यहाँ बाइक भी जो चलाइएगा ना, बाइक भी यहाँ 20 से 30 स्पीड से ज़्यादा स्पीड नहीं चला सकते यहाँ पे। मतलब रास्ता बहुत ख़राब है, बन ही रहा है, इसलिए पहले निकला नहीं, लेट हो गया। हम लोग आधा रास्ता पहुँचे और मोबाइल में सर्च करके देखे तो देखते हैं हम ट्रेन वहाँ मुरी स्टेशन घुस गई है और वहाँ से निकल भी गई। फिर वहाँ से आए, आज फिर देखते हैं। आज तो 8 बज गया, ऐसे आराम से हो जाएगा, 1 घंटा में पहुँच जाएंगे। आप लोग वीडियो में बने रहिएगा, रास्ता का भी नज़ारा आप लोग को दिखाते जाएंगे। रास्ता कितना ख़राब बना है, हम लोग बना नहीं है, मतलब बन रहा है, इसलिए ख़राब हो गया रास्ता। तो आप लोग वीडियो में चलिए बने रहिए और स्टेशन का नज़ारा आप लोग को पूरा दिखाते हैं। तो गाइस दीदी देखे अभी आगे वाला गाड़ी में निकल गई, भैया वाला गाड़ी में। और हम लोग भी रंजीत के साथ देख सकते हैं अभी बैठे हुए हैं और हम लोग भी जा रहे हैं। हाँ और गाइस देखो यहाँ का भी नज़ारा, जहाँ भी दिखाए हैं वहाँ से करीब 1 किलोमीटर आगे का नज़ारा। देखिए इधर भी रोड बन रहा है, कहीं कहीं ठीक है, कहीं कहीं बहुत हाथ पूरा ख़राब कर दिया है रास्ता को।
का और ख़राब कर देता है। तो गाइस देखिए हम लोग का रोड का नज़ारा है, इसीलिए अगले बार हम लोग का गाड़ी पूरा छूट गया था। इसी तरह का नज़ारा है हम लोग का यहाँ का रोड का। अभी साल भर होने चला लेकिन अभी तक बन के पूरा क्लियर नहीं हुआ है, लेकिन इस बार बन ही जाएगा। 2026 में पूरा क्लियर हो जाएगा बन के। इधर देखिए पूरा हार जोतने जैसा कर दिया रोड पर, मतलब अभी बन ही रहा है और काम पूरा जारी है। ऐसे मेरा घर से मुरी जाने के लिए करीबन आधा घंटा का रास्ता है, लेकिन अभी क्या है कि 1 घंटा पूरा लग जाता है, 1 घंटे से ज़्यादा ही लग जाता है। इस प्रकार का देखिए ये रोड का नज़ारा है। और इससे पहले जब बारिश का समय था ना, वो कचरा था एकदम, बहुत डेंजर एकदम। लेकिन अभी तो थोड़ा बहुत धूप दे रहा है, इसलिए सूखा हुआ है तो थोड़ा रास्ता ठीक है। पूरा यहाँ से लेकर मुरी तक, यानी मेरा घर से रामपुर चौक जैसे निकलता है ना, रामपुर चौक तक रास्ता ठीक है, अलमाद वाला जो रास्ता है उधर ठीक है, लेकिन यहाँ से जो गोला मुरी वाला रोड है ना पूरा खराब है, बनते ही जा रहा है। गाइस देखिए ये रोड है ना, सबसे खतरनाक जगह बारिश में यहीं पर हो गया था, पूरा कीचड़, मतलब गाड़ी बिल्कुल ही नहीं पार हो रहा था। देखिए यहाँ पर बहुत डेंजर। अभी तो थोड़ा धूप वूप दे रहा है, इसके लिए सूखा हुआ है, थोड़ा बनता भी है चलने के लिए। इधर जो खेत दिख रहा है ना, खेत, इधर से पूरा पानी बह के ऊपर था, पूरा रोडे में भर जाता है। काम अभी जारी है, देख सकते हैं आप। इधर देखो, इधर से पूरा पानी आता था, देखो अभी भी पानी बह रहा है। थोड़ा हाइट में हो गया है इसीलिए, नहीं तो पानी पूरा भर जाता था रोड। मिट्टी डाल के हाइट किया। तो गाइस देखिए फाइनली अभी हम लोग ने स्टेशन पहुंच ही गए हैं। और देखिए यहाँ बाइक पार्किंग वाला ये है बाइक स्टैंड का। और इधर रहा देखिए स्टेशन का पूरा नज़ारा। पहले बहुत घर द्वार बन के किनारे किनारे पर भर गया था, लेकिन अभी पूरा जगह बना दिया है पार्किंग के लिए। और ये रहा मुरी स्टेशन का नज़ारा, जंक्शन है। यहाँ से रांची के लिए गाड़ी बराबर मिलता है। यहाँ से आप दिल्ली मुंबई महाराष्ट्र जहाँ भी जा सकते हैं, यहाँ से आप लोग जा सकते हैं। देखिए मुरी स्टेशन का नज़ारा है, लिखा जंक्शन लिखल जो है सब। गाइस देखिए ये मुरी स्टेशन का नज़ारा है, मुरी जंक्शन। पहले इस तरह का नहीं था, अभी तो पूरा मॉडिफाई कर दिया, देख सकते हैं यहाँ पे। मेरा पुराना वीडियो में पड़ा है मुरी स्टेशन का, आप पहले का भी वीडियो देख सकते हैं। इस तरह का नहीं था, लेकिन अभी बहुत झकास बना दिया है देखिए। और उधर रहा टिकट घर, अभी दीदी आएगी उसके बाद टिकट कराएंगे। अभी आधा घंटा पूरा का पूरा समय बचा हुआ है। तो गाइस देखिए रास्ता आप लोग देखे ही, बहुत रास्ता पूरा एकदम पूरा का पूरा ख़राब है। और मेरा देखिए यहाँ धूल उड़ के मेरा माथा में पूरा बाल भी पूरा एकदम लाल हो गया। ये रहा स्टेशन। और देखिए बैक साइड का नज़ारा है, बहुत खूबसूरत बना दिया। और रंजीत देखिए अभी बहुत हरासमेंट में है, ये कैमरा कर रहा है देखिए। ये रहा टिकट घर, दीदी आएगी उसके बाद टिकट कराएंगे। तो गाइस देखिए दीदी लोग भी पहुंच गई और इधर भैया हैं, दीदी भी पहुंची। अब टिकट फटाफट कराएंगे। ऐसे टाइम बहुत है, आधा घंटा भी लोगों के पास टाइम है, फिर भी टिकट करके रेडी रहेगा तो वही अच्छा है, काहे कि अंदर में भी पूरा लेट हो जाता है, टिकट काउंटर भी पूरा हाँ। तो गाइस चलिए पैसा मिला, अब टिकट भी करा लेते हैं, करा लेंगे तो अच्छा ही रहेगा।
क्या करना। हाँ, तो गाइस देखिए फाइनली टिकट भी कर लिया ये लोग और अब ट्रेन का इंतज़ार करेगा। ट्रेन भी पहुंचने ही वाला है। 9 बजे यहाँ 8:45 बजे घुस जाती है यहाँ पे और 9 बजे यहाँ से छुट्टी ना। तो गाइस देखिए स्टेशन का मेन गेट में यहाँ पे बैग स्कैन किया जाता है और इसको पहले कर लेंगे। दे दो दोनों बैग दे दो। वो वाला हो गया दोनों स्कैन हो गया ना। यही वाला है कारण जी नहीं है ये वाला। तो गाइस देखिए ये स्टेशन का अंदर का ये नज़ारा है और एक ट्रेन लगी हुई है, ये नहीं है वो अभी आ रही है। तो गाइस देखिए अभी ये ट्रेन लगी हुई है, ये निकलने के बाद इसी प्लेटफॉर्म में लगेगी अभी वो ट्रेन भी। 1 नंबर है ये, यहाँ टोटल मिला के 1 2 3 प्लेटफॉर्म है। तो फाइनली अभी यहीं लगेगी वो ट्रेन, आ ही रही है अभी, ये निकलने के बाद वो लग जाएगी। और देखिए इधर दीदी का बैग पकड़े हुए हैं हम और इधर दीदी भी है, इधर से रंजीत भी है। अभी हम लोग आगे जा रहे हैं, आगे में सीट खाली रहता है, बीचों बीच में बहुत ज़्यादा भीड़ रहता है। तो आज चलिए मैं ऊपर से कुछ नज़ारा आप लोग को दिखाता हूँ यहाँ का। और ये रहा ब्रिज, इस पार से उस पार मतलब प्लेटफॉर्म जाने के लिए ब्रिज बनाया गया है। और देखिए ये रहा ऊपर का नज़ारा, ऊपर से इस प्रकार से दिखता है। देखिए ये है ब्रिज और इधर का ये ट्रेन इधर से ही आएगी, पूरा इधर से आएगी ट्रेन। ये रहा इधर का 3 नंबर का मतलब 2 नंबर का है, ये 2 नंबर और इधर रहा 3 नंबर, दे सकते थोड़ा थोड़ा दिख रहा है। 3 ही प्लेटफॉर्म है यहाँ पे। तो गाइस देखिए फाइनली जो ट्रेन में दीदी लोग जाएगी ना वो ट्रेन पहुँच ही गई, देख सकते हैं आ ही रही। देखिए देखिए ट्रेन तो पहुंच गई, जाने दो आगे बकाने। तो ये रहा ट्रेन और देखिए ट्रेन पहुंच गई और रंजीत का देखिए चेहरा कैसा उतर गया है। तो गाइस फाइनली इसी ट्रेन में जाएगी अभी दीदी लोग, भेगना लोग इसी ट्रेन में जाएंगे। 1 नंबर में लगता था लेकिन 2 नंबर आना पड़ा। कॉलो ना आगो जाइला बहुत भीड़ है बार। तो चलिए आप लोग वीडियो में बने रहेगा, फटाफट उठ के ट्रेन में बैठा लेते हैं, पहले तो बहुत भीड़ हो जाता है। गाइस देखिए फाइनली सबको ट्रेन में बैठा दिया, दीदी तो बैठ चुकी है और बहुत काफ़ी भीड़ है यहाँ पर। देखिए यहाँ पे बैग वगैरह सारा चीज़ रखवा दिए। आप लोग पहुँचने के बाद फ़ोन करना, ठीक है। हाँ अभी दीदी लोगों को बैठा दिए और अभी लोग ट्रेन भी यहाँ से निकल पड़ी 9 बजे। अभी लोग एक बार शाम को 8-9 बजे रात को पहुँचेगा घर। देखिए बहुत लंबा है। तो गाइस फाइनली दीदी लोगों को बैठा दिया। देखिए ट्रेन अभी निकल पड़ी यहाँ से और मुरी स्टेशन से। आप चलिए मैं घर भी जा रहा हूँ, बाहर में भैया भी है, बाइक सब बाहर में रखा हुआ है। तो गाइस फाइनली ना दीदी लोग चल गई, भेगना लोग चल गए, थोड़ा अच्छा भी नहीं लग रहा है। अभी स्टेशन के बाहर में देख सकते हैं बैठा हुआ हूँ, मेरा बाइक यहाँ पे है और भैया आगे एक होटल है वहाँ चाय पीने के लिए बोले हैं कि हम वहाँ जाकर चाय पी रहे हैं। तो एक्चुअली अपना बहन हो या बेटी हो, किसी को अगर गाड़ी तक छोड़ने के लिए आने पर थोड़ा अच्छा नहीं लगता है, बहुत बुरा लगता है। तो दीदी गई, दीदी भी थोड़ा रोने जैसा हो गई जाने के टाइम में। और काफ़ी ट्रेन में भीड़ था इसलिए ट्रेन के अंदर का कोई नज़ारा नहीं दिखा पाए आप लोग को, थोड़ा बहुत नज़ारा दिखाएँ आप लोग को ज़रूर।
तो अभी देखिए अभी स्टेशन के बाहर में ही हम बैठे हुए हैं अपना बाइक के ऊपर में। तो चलिए अब डायरेक्ट घर ही जाते हैं, घर में डायरेक्ट जाके मिलते हैं आप लोग से। तो गाइस फाइनली देखिए अभी मैं घर पहुंच गया और रास्ता आप लोग को दिखा ही दिए जाने का टाइम में कि रास्ता कितना ख़राब था। उधर से भी आने का टाइम में बहुत धीरे धीरे आना पड़ा, क्योंकि जिस टाइम हम लोग जा रहे थे ना उस टाइम गाड़ी उतना नहीं आर पार हो रहा था। लेकिन अभी है कि जो काम धाम जो चलता है ना वही गाड़ी पूरा आना जाना होता है, तो इसलिए थोड़ा लेट हो गया। और फाइनली देखिए अभी घर पहुँच गए। तो चलिए वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, वीडियो अगर अच्छा लगा तो ये लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए अब नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।